मौसम के हवाले से आपको अपडेट करते चले। आपको बताएं कि महकमा मौसमियात के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान, बालाई पंजाब, इस्लामाबाद और शमाली मशरकी बलोचिस्तान में मतला जज़्बे बरआलूद रहने के अलावा तेज हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इसी दौरान चंद मकामात पर याराबारी भी हो सकती है। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहने का इम्कान है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि मैदानी इलाकों में शदीद गर्म रहा। ताहम बड़ाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित-बल्तिस्तान में चंद मकामात पर बारिश भी हुई है। आज रिकॉर्ड की गई ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत में दादू 47, सिबी 46, बहावलनगर, खैरपुर, लारकाना, मट्टी, मंझदाड़ो, नवाबशाह, पडईदान, आईवाई खान, रोहरी, सकरन में 42 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।